Okay, welcome dear students to our topic structure of atom. So far we had seen the four quantum numbers and three rules. So once again I write the first quantum number is principal quantum number denoted by n, second quantum number azimuthal quantum number denoted by l, third quantum number magnetic quantum number denoted by m, and the fourth quantum number is spin quantum number denoted by s. And then we had seen three rules. Rule number one of Bau principle, and this follows n plus l rule. We had seen yesterday a few examples where n plus l rule is applied, and that would be applied in exception like this: 4s2 3d10. Why 4s comes before 3d? It is n plus l rule. Then the second we had seen is Pauli's exclusion principle. Pauli's exclusion, exclusive है ना, तो इसका मीनिंग क्या है? Every electron is an exclusive kind of electron because it has its own set of four quantum number. Every electron has a different set of quantum number. Although that electron belong to the same orbital, that electron belong to the same element, but still every electron is an individual, has its own individual set of all the four quantum numbers. इसके भी एग्जाम्पल हमने देखे थे, और कल लास्ट में हमने पढ़ा था हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी. हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी, दिस मल्टीप्लिसिटी, हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी, what it suggests when several sub orbitals of the same energy are available. जैसे आपके पास 3px है, 3py है, 3pz है, they all are the p orbitals with the same energy level. The filling of electron takes place singly initially, and if more electrons are available, then pairing will be done. So that is what Hund's rule of maximum multiplicity. If same energy level orbitals are available, है ना, outer most shell में, ये तो p का हो गया, अगर d होता तो 3d आएगा, 3dxy, 3dyz, 3dzx, 3d x square minus y square, and last is 3d z square. Correct है? तो ये 5d के orbitals हो गए. इसमें भी filling कैसा होगा? That they are first single, because all are of the same energy level, third energy level पे है, so they should be filled individually by a single electron. And if electron available, then pairing will be done. So 3d xy 2, 3d yz 2, 3d zx 1, 3d x square minus 1, x square minus y square 1, 3d z square 1. यहां पर कैसा लिखेंगे? ये 2 इलेक्ट्रॉन है, 3px 2, 3py 2, 3pz 1. So this is what Hund's rule of maximum multiplicity. Using four quantum numbers and three rules, we can now very well write electronic configuration for any element in the given periodic table. Let us begin with the first and up to the 20. आपके टेक्स्ट बुक में दिया है क्या 1 से 20 तक के लिस्ट दिया होगा? लास्ट पेज देखो, 1 to 30 है,
वेरी गुड, 1 to 30 है तो डी ऑर्बिटल भी आ गया होगा फिर उसमें तो, है ना। तो चलिए हम अभी इसमें से कौन सा एलिमेंट उठाना चाहिए, कहाँ से शुरू करें, कुछ एग्जाम्पल आप बोलेंगे, हम उसको लिखते जाते हैं रेंडमली। आज की डेट क्या है, आज की डेट क्या है, 9th, है ना। 9th का एलिमेंट कौन सा है, फ्लोरीन। फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, ये इस तरह से फिलिंग होगा बेटा। ये इसको लिखने का पर्पज ही ऐसा है ना, दे आर ऑल इन डिक्रीजिंग ऑर्डर, 1s2 इज लेस देन 2s2, तो हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में इलेक्ट्रॉन फिल करते जाएंगे। ओके, तो 1s2, 2s2, 2p5। अब आप क्या करें, अभी आप अपनी टेक्स्ट बुक को बंद कर दीजिए, अपनी नोटबुक निकालिए और हम प्रैक्टिस करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने की। कल मैंने कहा था कि आपको रेडी रहना है, जो ऑनलाइन है उनसे भी हमने कहा था कि ऑनलाइन वाले स्टूडेंट कम ऑन, टेक आउट योर नोटबुक पेन, और अभी टेक्स्ट बुक को बंद रखना है सभी ने, ऑफलाइन ऑनलाइन सब लोग। और एलिमेंट यहां मैं लिखता हूं, आपको उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते जाना है, ठीक है। चलिए पहला एक एग्जांपल आ गया। अब इसमें हमें करना क्या है कि जो पी वाले है उसको हम स्प्लिट करके लिख सकते हैं, तो ये स्प्लिट करके भी लिखना सीखना है हमको। 2p5 तो लिख दिया, लेकिन 2p5 को स्प्लिट करेंगे 2px, 2py, 2pz, सही है, देखेंगे सभी लोग अभी। तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन फिल करने थे, 5। तो फर्स्ट दे विल ऑक्यूपाई सिंगली अकॉर्डिंग टू हंट्स रूल, 3 इलेक्ट्रॉन, टोटल 5 फिल करना है, मीन्स वी कैन स्टार्ट पेयरिंग, सही है। तो प्रैक्टिस के लिए ये 2px2, 2py2, 2pz1, तो थोड़ा सा प्रैक्टिस के लिए अभी हम इसको स्प्लिट करके लिखते जाएंगे, बाद में तो आप 2p5 भी लिखेंगे तो चल जाएगा। ये मंथ कौन सा है, दिसंबर 12th यानी मैग्नीशियम। चलिए आप कंप्लीट करेंगे अब 1s2, 2s2, 2p6, 10 हो गए, देन 3s2, आउटर मोस्ट कौन सा है, 3s2, जी ये इनर चला गया ना, अभी आउटर रहेगा तो करेंगे आउटर मोस्ट, इनर है तो इनर कितने भी रह सकते हैं फिर वो। ओके, ईयर 20 है ना, तो 20 किसका एटॉमिक नंबर है, कैल्शियम 20, कैल्शियम। वन एस टू, टू एस टू, टू पी सिक्स, थ्री एस टू, थ्री पी सिक्स, जी नहीं, 4s2, 3d नहीं, कल हमने वही गलती किए थे, है ना, तो गलती से वही सीखना भी है हमको। व्हाट शैल वी राइट, 4s2, इसीलिए आप देखेंगे कि कैल्शियम जो है वो एस ब्लॉक एलिमेंट है, कैल्शियम जो है वो एस ब्लॉक एलिमेंट है और फोर्थ हॉरिजॉन्टल रो में है वो, ये सब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से पता लगा। आउटर मोस्ट क्या है, कैल्शियम एस, तो कैल्शियम बिलोंग टू एस ब्लॉक,
फ्लोरीन में आउटर मोस्ट क्या है, पी, तो वो पी ब्लॉक एलिमेंट है। ये मैग्नीशियम, फिर से एस आ गया, ये भी एस ब्लॉक एलिमेंट है। मैग्नीशियम और कैल्शियम में फर्क क्या है, मैग्नीशियम थर्ड हॉरिजॉन्टल रो में है, मैग्नीशियम फोर्थ हॉरिजॉन्टल रो में है, आई एम सॉरी, कैल्शियम फोर्थ हॉरिजॉन्टल रो में। दिस इज द एडवांटेज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये तो अभी शुरुआत है, आगे और बहुत सारी पीरियोडिक, ऑल द पीरियोडिक प्रॉपर्टी विल बी एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। 21 लिख लेते हैं अब हम, तो स्कैंडियम, चलिए कंटिन्यू करेंगे अब आप, और चार पांच दे दे आपको, इसमें कुछ एक्सेप्शन रहेंगे तो वो एक्सेप्शन को पढ़ाएंगे अभी हम, क्रोमियम एंड कॉपर। तो एक सिलिकॉन दे देते हैं आपको, 14 वाला, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। देन आयरन कल हमने पढ़ा था, फिर से आज उसको रिपीट करेंगे, 26। इतने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखी है आप। लाइट कम दिख रहा बेटा बोर्ड पे, काला काला, उसमें सही है ना, बच्चों को सही मिल रहा है ना। सर वो लाइट के कारण फोकस ले रहा है 10 बार, कैमरे का ब्राइटनेस बराबर है सर, वो लाइट के कारण फोकस ले रहा है वो 10 बार। इसमें मैं नहीं दिखता हूँ ना कहीं पर, हेलो, मैं कहाँ दिखूंगा पढ़ाते वक्त, अभी कैसे दिखेंगे हम, अब दिखेंगे। हाँ जी, हो गया कैंडियम, बोलिए जोर के बोलना है थोड़ा। 3D1 स्कैंडियम डी ब्लॉक एलिमेंट है, बराबर आ गया। तो ये देखिए इलेक्ट्रॉन, नेक्स्ट बोलिए सिलिकॉन। हाँ सिलिकॉन 1s2 2s2 2p6 3s2 3p2 3p2, 3s2, 3p2। अब 3p2 को आप स्प्लिट करेंगे, 3px1, 3py1 और 3pz0। z0 है ना, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा उसमें। एक दो और लिखते हैं, फिर आपको हम एक्सेप्शन समझाएंगे। निकल लिखिए 28 और एल्यूमिनियम 13। निकल 28, एल्यूमिनियम 13। प्लीज राइट फॉर दिस टू मोर एलिमेंट्स।
जरे कर्टन लगाना पड़ेगा है ना, एकदम ऐसा ओपन हो जाता है, यहाँ कर्टन का जुगाड़ किया हुआ है पहले से, कर्टन लाना पड़ेगा घर। सर कंप्लीटेड निखिल 28 सर हो गया 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 ये हो गए 20 हो गए 3d8 10 की कैपेसिटी है 8 फिल हो जाएंगे आराम से। ओके ये आ गया बेटा निकल एल्यूमिनियम। हाँ पांच चले जाएंगे और तीन जो रहेंगे वो पेयर में रहेंगे, तो दो जो रहेंगे अनपेयर्ड रहेंगे और तीन पेयर में रहेंगे। एल्यूमिनियम बोलेंगे 1s2 ये आदत डालनी है बेटा, ये जैसे है ना 1s2 2s2 ये रट जाना चाहिए अब हमको 2p6 3s2 3p1 तो 3px1 में आ जाएगा वो। हाँ आयरन का बोलिए ना 1s2 3d6 4s2 3d6 हो गया। अब हमें दो एक्सेप्शन पढ़ने हैं, एक क्रोमियम और दूसरा कॉपर। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर कितना है? क्रोमियम 24 है और कॉपर है 29। तो पहले क्रोमियम 24। अब इसका एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगा और एक्चुअल क्या रहेगा? एक्सपेक्टेड यानी जो आप अभी बोलेंगे, देखते हैं क्या है। तो दो कॉन्फ़िगरेशन बनेंगे, ये क्या है ग्राउंड, इससे हम क्या कहते हैं ग्राउंड स्टेट। इन ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड इन इंक्रीजिंग ऑर्डर, ये ग्राउंड स्टेट, इसको ऐसे कहते हैं ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इसी में अभी बाद में हम पढ़ेंगे एक्साइटेड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो अभी हम ग्राउंड स्टेट वाले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ रहे हैं। क्रोमियम 24, अब बोलेंगे मुझे 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d4 ये एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। अब इसमें एक्चुअल क्या मिलता है हमको वो देखेंगे। रीजन क्या है कि जैसे ये बात को अभी समझेंगे आप, पी ऑर्बिटल हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन 6 इलेक्ट्रॉन स्टेबल रहेगा, वैसे ही पी ऑर्बिटल हाफ फिल्ड अगर हो गया विथ 3 इलेक्ट्रॉन तो ये पी ऑर्बिटल हाफ फिल्ड है, ये हाफ फिल्ड और ये कंप्लीटली फिल्ड। हाफ फिल्ड कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल्स
दे हैव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी. क्यों? क्योंकि पी का कंप्लीटली फिल्ड कैसा लिखेंगे हम और हाफ फिल्ड कैसा लिखेंगे, ये पी ऑर्बिटल, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया हमने. तीन पार्ट में डिवाइड किया, कंप्लीटली फिल्ड, हाफ फिल्ड. कंप्लीटली फिल्ड सिक्स कैपेसिटी है, सिक्स आ गया, स्टेबल तो रहने ही वाला है. ऐसा ही जब ये हाफ फिल्ड रहेगा आइदर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ये भी एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी शो करेगा. दैट मीन्स P6 और P3 हैव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी. लाइकवाइज D10, D5 हैव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी. F14, F7 हैव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी. तो ये कॉन्फ़िगरेशन अचीव करने का कोशिश करना चाहिए हमें. तो हाँ, S1 भी स्टेबल है, S2 भी स्टेबल है, लेकिन ये प्रॉब्लम कहाँ पर आती है, जब मोर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाते, मोर देन टू. तो जैसे P6 तो स्टेबल है, पता है हमको. D10 कंप्लीटली फिल्ड है, स्टेबल है. F14 कंप्लीटली फिल्ड, स्टेबल होगा. इसी का एग्जैक्ट हाफ वो भी एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी अचीव करते हैं. अब अप्लाई दिस एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी फंडा इन क्रोमियम. व्हाट वी सी, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. नाउ 3d4. तो 3d4 में क्या होगा कि इसमें का एक इलेक्ट्रॉन यहां जंप कर सकता है, क्योंकि डिफरेंस ऑफ एनर्जी इज वेरी वेरी लेस. हम इनफैक्ट क्या बोलते हैं इसको, बोथ आर ऑलमोस्ट विथ इक्विवेलेंट एनर्जी. ओनली थिंग, ड्यू टू N+L रूल, इट इज 4s विच कम्स बिफोर 3d. अदरवाइज 3d और 4s की एनर्जी ऑलमोस्ट सेम है. सेम भी नहीं है, बहुत ज्यादा डिफरेंस भी नहीं है, ऑलमोस्ट सेम है. वो एग्जैक्ट 100% सेम नहीं है, 100% हो भी नहीं सकता, क्योंकि एक थर्ड एनर्जी लेवल में, एक फोर्थ एनर्जी लेवल में, लेकिन दोनों लेवल का डिफरेंस बहुत कम है. जैसे थर्ड यहां होना चाहिए, फोर्थ यहां होना चाहिए, सही है, लेकिन ये 3d 4s के बराबर आ जाता, थोड़ा सा जरा सा डिफरेंस रहेगा. That can be easily crossover, है ना. तो ये 3d और 4s, अब 4s completely filled है, थ्री डी फोर है, तो मैं इसका ब्लॉक बनाऊंगा सिर्फ, है ना. कैसे बनाना है 5 मैंने सिखा दिया आपको, उसमें कभी तकलीफ ही नहीं जाएगी हमको. नाउ फिल द इलेक्ट्रॉन, क्या है ये 4s2, 3d4, 1 2 3 4, ये खाली है, और 4 रहने से उसको स्टेबिलिटी नहीं मिल रही. लेकिन अगर मैं इसको 3d5 कर दूं तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आ जाएगी. तो 3d5 करने के लिए क्या करना होगा, बाहर से तो इलेक्ट्रॉन लाके नहीं दे सकते उसको, अपन यहीं के इलेक्ट्रॉन को एडजस्ट करना होगा. तो क्या हो जाएगा फिर, ये 4s1 एंड 3d5. 4s1 हाफ फील्ड है और ये 4s2 कंप्लीटली फील्ड है, तो दोनों स्टेबल ही है, लेकिन d वाले को एडवांटेज मिल गया ना. यस, उसका सभी ऑर्बिटल में, एक एक सब ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन आ गया. इट रिमेन्स क्रोमियम, यहां भी अभी भी क्रोमियम 24 ही है. बट वॉट वी डिड, वी हैव प्रमोटेड, वी हैव एक्साइटेड वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम, यस, अरे 3s2 3p6 बराबर आ गए. वी हैव एक्साइटेड वन इलेक्ट्रॉन
from 4s orbital to vacant 3d orbital. ऐसा बोल सकेंगे, promoting or exciting one electron from 4s orbital to 3d orbital. और जैसे प्रमोट करते हैं तो अब क्या हो गया, ये 4s1 एंड दिस इज 3d5, ये एक्चुअल है एंड दिस इज मोर स्टेबल ड्यू टू हाफ फील्ड 3d ऑर्बिटल, सही है, और ये एक्सपेक्टेड है, ऐसा लिखना चाहिए, लेकिन एक्चुअल क्या होता है 4s1 3d5, एग्जाम में इस पे क्वेश्चन आता ही है 11th क्लास में. ये टॉपिक में से राइट अ शॉर्ट नोट ऑन एजीमुथल क्वांटम नंबर, यानी चारों क्वांटम नंबर पे शॉर्ट नोट आएगा क्वेश्चन, और ये तीनों रूल पे भी क्वेश्चन मिलेगा, एक्सप्लेन पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, एक्सप्लेन हंट रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी विद एन एग्जाम्पल, व्हाट इज एन ऑफबाउ प्रिंसिपल. तो ये तीन क्वेश्चन और चार क्वांटम नंबर, और उसके बाद ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना और एक्सेप्शन में से एक क्वेश्चन पूछने का आपको. तो आप दोनों कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, और वहां पर ये जस्टिफिकेशन भी लिखेंगे आप, सही है. चलिए लिख डालिए. लिखो बेटा नोटबुक में, बुक में तो दिया है, फिर भी एक बार प्रैक्टिस होनी चाहिए हमारी. और एरो दिखाएंगे, 4s का एक इलेक्ट्रॉन 3d में जा रहा है. और केमिस्ट्री की एक सेपरेट नोटबुक बनाइए आप, जिसमें सिर्फ और सिर्फ केमिस्ट्री रहेगा. ऐसा नहीं है कि मैं देख रहा हूं पीछे के पेज पे लिखते जा रहे हैं, है ना. तो केमिस्ट्री की एक एक्सक्लूसिव नोटबुक हमारी होनी चाहिए. अरे वाह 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 वाह, नहीं तो पेजेस छोड़ दो उसके हिसाब से और आगे का लिखना चालू करने का. तो हाफ फिल्ड एंड कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल दे हैव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी, एंड व्हेनेवर वी राइट कॉन्फ़िगरेशन वी ट्राई टू अचीव दैट स्टेबिलिटी थ्रू हाफ फिल्ड और कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल. सर अब आप क्रोमियम हो गया, कॉपर लिख लो 29. सर 29 लिखो बेटा, श्रेय कॉपर 29. कॉपर 29 का एक्सपेक्टेड बोलो पहले मुझे, तू पहले एक्सपेक्टेड बोल ना मुझे. थ्री डी नाइन आपको ब्लॉक बनाना पड़ेगा, नीचे ब्लॉक में ब्लॉक डायग्राम भी बनाना पड़ेगा, बनाइए अगर नहीं बनाया है तो. नहीं तो अगर जगह नहीं है तो कम से कम नीचे जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन उसमें ब्लॉक बनाओ, एक्चुअल वाले कॉन्फ़िगरेशन में ब्लॉक बना दो, वहां तो होगी ना जगह, वहां जगह है, ब्लॉक बनाइए, उसके बिना समझेगा नहीं हमें. और एग्जाम में भी ब्लॉक बना के आएंगे आप. हाँ एक्चुअल वाला बोलो, 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 and 3p10. करेक्ट. अब आपके टेक्स्ट बुक में कॉन्फ़िगरेशन जो दिया हुआ है वो कॉन्फ़िगरेशन एक कंडेंस फॉर्म में दिया हुआ है, हाँ, अर्गॉन हीलियम नियॉन, है ना. तो वो क्यों लेते हैं, क्योंकि वो अनचेंज्ड रहते ना, इनर वाले जो है वो अनचेंज है. जैसे अब आप क्रोमियम में ले लीजिए, 18 इलेक्ट्रॉन तो चेंज ही नहीं होंगे, तो आप उसके जगह एर्गॉन 18 लिख सकते हैं.
वैसा लिखना नहीं अभी, है ना, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होगा। जब तक आपको सब याद नहीं हो जाता है कि 18 यानी कितना, तो यहां से हम लोग अगर काउंट करें तो 3s2 18 होता है, सही है, 3p6 18 होता है। तो आप इसके जगह पे एर्गोन 18 ऐसा ये बॉक्स में लिख सकते हो, और फिर इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन 4s1 3d5। लेकिन ये इनिशियली अभी आपके लिए डिफिकल्ट है, जस्ट समझने के लिए ध्यान में रखेंगे आप। कॉपर 29 है तो उसका कॉन्फ़िगरेशन एर्गोन 18 4s1 3d10। क्रोमियम के बाद बात कर रहा तू, मैग्नीशियम मैंगनीज, हाँ तो 3d5 4s1 ही तो लिखा है। अच्छा ये वाली बुक में होगा, आपकी बुक में होगा, कर लो उसको 4s1। आ गया करेक्शन, 3 मिनट बाकी है। अच्छा ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आप के यानी प्रिंसिपल शेल, एल निकाल सकते हैं, एम बता सकते हैं, इसमें एन इज इक्वल टू वन, ये एन इज इक्वल टू वन, ये एन इज इक्वल टू वन, ये एन इज इक्वल टू टू, एन इज इक्वल टू थ्री, है ना, एनर्जी लेवल है ये, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी लेवल, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आज का 40 मिनट का क्लास हो गया हमारा, मिल गया, ओके। तो हियर वी कंप्लीट दिस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एंड द टॉपिक स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ठीक है। इसके नोट्स मैं आपको देता हूँ प्रिंटेड, बट इट विल टेक लिटिल टाइम। नेक्स्ट नेचर ऑफ केमिकल बॉन्डिंग, इसके बाद का नेक्स्ट चैप्टर वही है, केमिकल बॉन्डिंग, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है केमिकल बॉन्डिंग, उसको तो मिस करना ही नहीं है हमको, क्योंकि ये भी बॉन्ड कैसे फॉर्मेशन, कैसे ब्रेकिंग, टाइप्स ऑफ बॉन्ड और बहुत सारी चीजें डिटेल में स्टडी करने का है, ओके। तो मिलते हैं कल फिर हम लोग विथ केमिकल बॉन्डिंग टॉपिक, हाँ कर दीजिए।